गए वृत्त में जीवा AB को स्पर्श रेखा DE से मिलाया गया है। AB 9 है, अच्छा AB 9 है, इसका ये वाला 9 है, A से लगा के B तक, यहाँ तक, ठीक है। BD 3 है, मतलब ये वाली लाइन 3 है, यहाँ से लगा के और यहाँ तक। DE की लंबाई क्या होगी? x। तरीका तुमको पता ही है, DE का स्क्वायर बराबर DB गुणा लगा के DA, x का स्क्वायर बराबर DB यानी 3, DA माने 9 और 3 12 हो गया ना, DA टोटल कितना हो गया? 12। एक्स स्क्वायर बराबर 12 तिया क्या हो गया? 36, और x के बराबर में क्या हो जाएगा? 6। तो आप लोग कहिए कि इसकी वैल्यूएशन कितनी हो जाएगी? 6।